अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्त। माशाल्लाह आज आपके लिए लाट लाए हैं 150 बकरी है माशाल्लाह। इनमें टेडी, राजनपुरी, अबलक, मक्खी चीनी तो और टेडी भी बताइए ना, और हैं गुलाबी और बच्चों वाली बकरियां। ये देखें माशाल्लाह। अब सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें। तो माशाल्लाह आज लाए 150 बकरी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और हर वैरायटी की है माशाल्लाह। इनमें सिर्फ बकरे नहीं है और जो है ना बकरियां हैं हर नस्ल की। ये देखो माशाल्लाह। ये देखो माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और अच्छी लाट है। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद काशिफ, गोट फार्म देरा गादी खान। तो ये देखो माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी वैरायटी के जानवर हैं। प्योर राजनपुरी, अबलक, बीतल, मक्खी चीनी। कोई भी भाई विज़िट करना चाहता है आ सकता है, तो आपको ये जानवर मिल जाएंगे। अगर कार्गो भी चाहिए ना, 1, 2, 3 जितना भी चाहिए ना आपको मिल जाएंगे। नंबर मैं आपको अपना व्हाट्सअप बता दूं, 0349474588। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। मोहम्मद काशिफ, गोट फार्म देरा गादी खान। भाई हक्का ले थोड़ा इंतजाम है। ये देखो माशाल्लाह, बच्चों वाली भी हैं, 2-2, 3-3 बच्चे। अब ये बीतल नस्ल की है। ये देखो ना, इसने इसके नीचे 2 बच्चे हैं और 2 हैं इसके नीचे। एक ये फीमेल है और मेल है। ये देखो माशाल्लाह, हर नस्ल के हर वैरायटी के जानवर होते हैं। जिस भी दिन आप आना चाहते हो ना, आपको बेहिसाब आपको जानवर मिलेंगे। सैकड़ों में होते हैं माशाल्लाह। बकरे, बकरियां, राजनपुरी, हर तरह की पठें भी होती हैं। इस तरह की फीमेल जैसे ये खड़ी हुई है, इस तरह की सैकड़ों में तादाद में होते हैं माशाल्लाह जानवर। ये देखो हक्का ले थोड़ा हमारे लगते। ये अबलक बकरी है, इसने 2 बच्चे दिए हैं, एक मेल और फीमेल। ये खड़े हुए हैं। ये देखो माशाल्लाह, गोट फार्मिंग करें माशाल्लाह, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। ये देखो ना, बकरियां 2-2, 3-3 बच्चे देती हैं राजनपुरी बकरियां। तो 3-3, 4-4 बच्चे देती हैं वो टेडी बकरियां, जैसे ये खड़ी हुई है। 3-3, 4-4 बच्चे देती हैं। तो इनमें अक्सरा गबन है, ये भी गबन है। और नाची भी खड़े हुए हैं 3 जानवर। नाची ब्याह किरे गए हैं तो ये हैं, और एक वो साइड पर है ना, त्रीजा हा ना, 2 ये हैं एक अलग साइड पे। और ये अबलक बकरी खड़ी है, इसका माशाल्लाह प्रिंट चेक है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है। ये देखो माशाल्लाह, सैकड़ों में माशाल्लाह जानवर होते हैं हमारे पास, हर नस्ल के। ज़्यादातर होते हैं राजनपुरी, अबलक पठें। जैसे ये राजनपुरी खड़ी हुई है, इस तरह के जानवर होते हैं। बकरियां बच्चों वाली थोड़ा कम होती है ना। हम जब बकरी तैयार होती है ना, बच्चे दे देती है, फिर हम सेल कर देते हैं। ये माशाल्लाह, प्योर राजनपुरी, बीतल, हर तरह की माशाल्लाह बकरियां हैं। वहीं तले कितनी है ना, इसके नीचे मेल और फीमेल है। ये देखो माशाल्लाह, ये दोनों वाइट बच्चे हैं। अबलक बकरी है, वाइट बच्चे हैं। क्रॉस राजनपुरी का कराते हैं ना, इसलिए जो है ना ये बच्चे फिर राजनपुरी देती हैं। ये देखो माशाल्लाह, वो नाची गोल अभी। ये देखो माशाल्लाह, और ये खड़ी हुई है सींगों में, तो ये प्योर राजनपुरी में आ रही है। इसकी झालर चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। आपको फिर दोबारा नंबर बता दूं, 034947458882। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। ये किसी भी भाई को चाहिए ना, व्हाट्सअप पे जो भी जानवर चाहिए स्क्रीनशॉट लेके ना भेज दे, आपको माशाल्लाह ये मिल जाएंगे। बच्चों वाली बकरियां तो सेल हो गई हैं सारी की सारी माशाल्लाह। तो ये मैंने दिए हैं 32,000 के पुट्ठे में, सारी की सारी। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद काशिफ, गोट फार्म। बच्चों वाली बकरियां सेल हो गई हैं। और मक्खी चीनी का भी अभी सौदा चल रहा है, तो ये भी यानी कि सेल हो गई हैं। और ये वाली खड़ी हुई हैं टेडी, और जैसे ये खड़ी है, और राजनपुरी रले मिले ये वाले जानवर खड़े हुए हैं। ये देखो माशाल्लाह, ये अबलक है और त्यावड़े माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और मुनासिब प्राइस में आपको जानवर देंगे। ये बच्चों वाली रली मिली हैं, मक्खी चीनी गब्बन तैयार बकरी हैं, सोने वाली माशाल्लाह। टेडी भी कुछ जो है ना 50 टेडी है, 50 में जो है ना 15 कन्फर्म गबन बकरियां। एक ये है, जैसे दूसरे नंबर पे ये आ रही है, तो ऐसे 15 बकरियां जो है ना गबन है। और 2 बच्चे भी खड़े हुए हैं, एक मक्खी चीना तो दूसरा बीतल नस्ल का मक्खी चीना ये खड़ा हुआ है। ये माशाल्लाह, बहुत ही इसके खूबसूरत प्रिंट है। ये भी 4 सेल है। ये देखो माशाल्लाह,
मोहम्मद काशिफ गोट फार्म देरा गाजी खान माशाल्लाह। ये देखो, ये किसी भी भाई को 1-2 जितना भी जानवर चाहिए ना आपको मिल जाएंगे मुनासिब प्राइस में। डेढ़ 150 जानवर मुकम्मल रला मिला के, मक्खी चीना और ये सारे के सारे।